गाड़ी चलाने का अगर आपका पहला दिन है तो आप पहले दिन में कैसे गाड़ी चलाएंगे? पहले दिन आप बगैर एक्सीलेटर का गाड़ी चलाएंगे। तो पहले दिन जब एक बगैर एक्सीलेटर का गाड़ी चला लेंगे तो सबसे पहले जो फर्स्ट टाइम गाड़ी चला रहे हो, फर्स्ट टाइम आप अगर अपनी गाड़ी लेके चलाएंगे तो भी आप गाड़ी चला सकते हैं। फर्स्ट फर्स्ट डे में गाड़ी कैसे चलाना है, आपको एक्सीलेटर छूना नहीं है, खाली क्लच से आपको गाड़ी चलाना है। एक्सीलेटर स्पीड बढ़ाने के लिए, ब्रेक रोकने के लिए, क्लच गियर गियर को चेंज करने के लिए, गियर लगाने के लिए। जब गियर लगाएंगे तभी गाड़ी आगे जाएगी। तो क्लच आपको दबा के गियर लगा देना है, लगा के छोड़ना है। धीरे धीरे छोड़ोगे जब गाड़ी आगे जाएगी, फिर क्लच दबा के फिर सेकंड गियर डालेंगे, फिर सेकंड गियर डालेंगे, फिर क्लच को उतना छोड़ेंगे जितने पे गाड़ी उठती है, बस उतने पे रोकना है। रोकेंगे फिर गाड़ी चलती रहेगी, सेकंड में गाड़ी चलती रहेगी। फिर थर्ड आना है, थर्ड डालना है, फिर क्लच दबाओ, थर्ड डालो। थर्ड डाल के फिर जब क्लच छोड़ेंगे, फिर गाड़ी थोड़ा सा वाइब्रेशन करे करने लगी। जब जब क्लच छोड़ेंगे तो वाइब्रेशन करेगी। जब वाइब्रेशन करेगी तो आपको वहीं पे अपना पैर या वहीं पे क्लच को रोक लेना है। जब वहाँ पे क्लच को रोक लेंगे तो आपकी गाड़ी तीसरे गियर में चलती रहेगी, बगैर एक्सीलेटर का। तो इसके बाद चौथा गियर भी डालना है, फिर क्लच दबाओ, चौथा गियर डालो। जब चौथा गियर डाल के जब क्लच छोड़ोगे, जब गाड़ी वाइब्रेशन करने लगी तो आपको फिर क्लच उसी पे रोक लेना है। उसी पे रोक लेंगे तब आप गाड़ी रनिंग हो जाएगी धीरे धीरे करके, तब आप क्लच को पूरा छोड़ो। आपको फर्स्ट डे में बगैर एक्सीलरेटर का आपको ऐसे चलाना है। तो अगर आपकी गाड़ी मतलब आपकी जैसे घर की गाड़ी है, वो भी आप ऐसे चला सकते हैं। आपको ध्यान देना है, आपको एक्सीलरेटर बिल्कुल छूना नहीं है, खाली क्लच से चलना है। अगर ये आप एक दिन अगर ऐसे चला लिए, जब आप एक बगैर एक्सीलरेटर के जब गाड़ी चला लेंगे फर्स्ट गियर में, और मैं बता रहा हूँ एक ही दिन में आप गाड़ी चलाना चालू करेंगे बगैर एक्सीलरेटर का। एक दिन में जब आप स्टीयरिंग और जजमेंट आपको हो जाएगा क्या कितना क्लच छोड़ना है, इसके बाद दूसरे दिन से आप क्लच एक्सीलरेटर दबा के जाओ। जो जरूरत है हल्का सा अपनी जरूरत है एक्सीलरेटर दबाओ जाओ। तो चलो प्रैक्टिकली करके हम दिखा रहे हैं थोड़ा। अभी ये लड़के का नया नया पहला दिन है, अभी देखो प्रैक्टिकली करके दिखा रहे हैं आपको। एक चीज मतलब एक्सीलेटर ब्रेक आपका यूज नहीं करना है, ब्रेक का यूज करना है बाद में, लेकिन खाली अभी गाड़ी उठाने के लिए गाड़ी चौथे गियर तक चलवाता हूँ बगैर एक्सीलेटर का। एक क्लच दबाओ, गियर डालो, गियर डालो ना, देखो एक गियर डालो ना। अभी आपको एक्सीलेटर छूना नहीं है ना तो ब्रेक छूना है, आपको खाली क्लच को छोड़ना है। और क्लच जब छोड़ेंगे, गाड़ी जब वाइब्रेशन करने लगी तो क्लच जितना छोड़े रहेंगे, पैर जितना उठाए रहेंगे, बस उसी पे रुक जाना है। ठीक, चलो बराबर। गाड़ी उठ गई ना, धीरे धीरे करके पूरा क्लच छोड़ो, और वापस क्लच दबाओ, सेकंड डालो, फिर धीरे धीरे क्लच छोड़ो। जब वाइब्रेशन करने लगी गाड़ी तो क्लच उसी पे रोक लेना है। अब क्लच उसी पे रुकना है, दबाना नहीं, रुकना है। और उसी रुक जाओ, ऐसे धीरे धीरे रनिंग हो जाएगी। उस पर रुके रहो, दबाना नहीं, रुके रुकना है। चलो गियर डालो, फर्स्ट गियर। एक्सीलरेटर नहीं देना है बिल्कुल, खाली क्लच से जाना है। धीरे धीरे क्लच पूरा छोड़ो। हाँ अब सेकंड डालो, डालो सेकंड। धीरे धीरे क्लच छोड़ो, वाइब्रेशन करने लगी तो क्लच रोक लेना, छोड़ो। हाँ उस पर रुकना है, वाइब्रेशन कर रही है ना, उस पर रुकना है। अभी अपने आप रनिंग हो जाएगी, छोड़ दो पूरा। अभी सेकंड गियर में गाड़ी चल रही है आपकी बगैर एक्सीलरेटर का। अभी अगर ऐसे गाड़ी से अगर आप दरवाजे खोल के अगर उतर जाएंगे तो भी गाड़ी जाती रहेगी, जब तक उसको सीधा कोई टच नहीं करेगा तब तक गाड़ी जाती रहेगी। और जब लेकर रखो, और उधर से गाड़ी आ रही है, फिर क्लच दबाओ, तीसरा डालो, फिर क्लच छोड़ो, धीरे धीरे डालो डालो डालो, गियर डालो सीधा ऊपर। हाँ छोड़ो क्लच, धीरे धीरे वाइब्रेशन करने लगी तो रुक जाना। हाँ रुक जाओ, उस पर दबाना नहीं, उस पर रुकना है। धीरे धीरे रनिंग हो जाएगी। और लेफ्ट से रखो, उधर से गाड़ी आ रही है। हाँ, बस सीधा रखो, सीधा करो, इसे सीधा करो। अभी देखो तीसरा गियर हो गया है, बगैर एक्सीलरेटर की गाड़ी जा रही है। अभी गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है, लेकिन अभी धीरे धीरे करके वाइब्रेशन सही हो जाएगा। देखो वाइब्रेशन कर रही है, लेकिन यही को इसी को संभालना है। अगर ये क्लच को अगर आपको समझ में आ गया कि सब पूरा क्लच के ऊपर ही गाड़ी है,
तब आप एक्सीलरेटर देख के भी आप जा सकते हैं। धीरे धीरे करके छोड़ो, पूरा छोड़ दो। अभी देखो तीसरे गियर में गाड़ी जा रही है, आप कुछ नहीं पकड़े हैं गाड़ी, अगर ऐसे भी उतर जाओगे गाड़ी से तो भी गाड़ी चलती रहेगी। अगर अभी देखो आगे डाइवर्सन है थोड़ा, अभी इधर ब्रेकर है, तो हमको पहले रोकना है। अगर गाड़ी ऐसे रोकना है तो क्या करेंगे, नहीं ब्रेक नहीं लेना है, पहले क्लच दबाओ, क्लच दबाओ पहले पूरा, न्यूट्रल करो, पीछे ही सीधा करो, अब धीरे धीरे करके ब्रेक लो। बस आपको फर्स्ट डे चला रहे हो तो आपको ऐसे ही चलाना है, बगैर एक्सीलरेटर का। चलो थोड़ा आगे जाओ, वहां पे जाओ, स्पीड देखो, स्पीड दो, सीधा करो, क्लच दबाओ, ब्रेक लो, न्यूट्रल करो। आपको अगर पहले दिन है, सबसे पहले फर्स्ट डे अगर गाड़ी चलाना है तो आपको जो है बगैर एक्सीलरेटर का चलाना है। बगैर एक्सीलरेटर का गाड़ी चलाएंगे तो आपकी गाड़ी स्पीड नहीं पकड़ेगी, आप आराम से स्टीयरिंग घुमा उमा के इधर उधर घुमा के आप सही से आप चला सकते हैं। फर्स्ट गियर लगाओ, तो जैसे जब क्लच छोड़ोगे, तो जब गाड़ी वाइब्रेशन करने लगी, जब वाइब्रेशन करने लगी तो उसी पे आपको क्लच को रोकना है, मतलब पैर को उतने पे ही रोक लेना है। जब उतने पे रोक लेंगे तो गाड़ी रनिंग हो जाएगी। तो सेकंड गियर डालना डालना रहेगा, फिर आप क्लच दबाएंगे, जब क्लच दबाएंगे फिर क्लच दबा के सेकंड गियर डालेंगे, जब क्लच छोड़ेंगे फिर धीरे धीरे जब छोड़ेंगे तो गाड़ी जब वाइब्रेशन करने लगेगी, जब आपको फिर वहीं क्लच को रोकना है, मतलब जहाँ पे जितना पैर उठाए हैं क्लच के ऊपर से उतने उतने पे ही रुक जाना है। जब वाइब्रेशन करने लगे तो उतने उतने रुक जाएंगे, तो सेकंड गियर में गाड़ी रहेगी तो धीरे धीरे वाइब्रेशन करेगी, मेंटेन हो जाएगी। तो फिर क्लच से पैर हटा लो, अगर उतने में अगर उतर जाओगे तो भी गाड़ी जाती रहेगी। तो क्लच को यही संभालना है, यही तीसरा गियर है, चौथा गियर है, चौथे गियर तक आप बगैर एक्सीलरेटर का जा सकते हो। तो फर्स्ट डे में आपको, पहला दिन में आपको बगैर एक्सीलरेटर का चलाना है। मैं बता रहा हूँ, एक दिन अगर बगैर एक्सीलरेटर चलाएंगे, इसके बाद दूसरे बार आप एक्सीलरेटर देके चलाओ जरूरत के हिसाब से। तो आपका फर्स्ट डे चलाने के लिए यही है, अच्छी जानकारी है, यूज करो और ड्राइविंग करो। दोस्तों अगर ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।